ବାମ କରରେ ହୋଇଣ ବାମ ବାମ ଦେବର ଗିରି କୁସୁମ ହରି ଉତ୍ପାଟି ଧରଣୀ କ୍ଷମ ହେବା କାଳରେ ଯେ ବାହାର ତର ବସେ ସ୍ୱର ଈଶ୍ୱର ଠାରୁ ରାବଣେ ସ୍ୱର ଦେଖିଲେ ପଞ୍ଚ ଦୁଇ ଗୁଣ ଶିର ସେ ବହିବାର ଯେ ବିଶେଷ ତ ଦେଖିଲେ ଇକ୍ଷଣ କର ଯେ ବିଳାସକୁ ଦୈତ୍ୟର ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣ ନଗର ଯେ ବିଲୋକି ରୌପ୍ୟ ନଗରେ ସ୍ଥିତ ଉପୁଜି ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚର ଆମ୍ଭେ ସ୍ୱଭାବେ ଏହାର ବେନି ଘେନିଲେ ହୃଦୟ ଭିତର ଏହି ବିଚାର ଯେ ପାହି ନ ଗୁଣ ଯାଇ ମୀନଙ୍କୁ ଖାଇ ଯେ ବଡ଼ ବିଂଶତି ଭୁଜ କହିବା ଚାହିଁ ଯେ ବନ୍ଧୁ ଆମେ ଆସିଗଲେ ସେଇ ଯୋଉ ରାବଣର ବିଭୂତି, ଏ ବିଭୂତି ଶବ୍ଦଟା କହିଲା ବେଳକୁ ବିଭୂତି ହେଉଛି ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ। ଯେତେବେଳେ ଲୋକ ନିଜର ସମ୍ପତ୍ତି ଦେଖେଇକି ଖୁବ୍ ବଡ଼େଇ କରେ ଆମେ କହୁଛୁ ଆରେ ବିଭୂତି ଦେଖଉଛି। ତେଣୁ ବିଭୂତି ହେଲା ବିଶେଷ ଭାବରେ ଭୂତି, ତାର କ୍ଷମତା ପାୱାର ମୋଷ୍ଟ ପାୱାରଫୁଲ, ଅତ୍ୟନ୍ତ କ୍ଷମତାଶାଳୀ। ତାକୁ ବର୍ଣ୍ଣନା ଚାଲିଛି, ସେ ଆଉ ଶେଷ ହଉନାହିଁ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପୂର୍ବରୁ କହିଥିଲି, ମୋତେ ଅବଶ୍ୟ ଗୋଟିଏ ସୁଯୋଗ ମିଳିଲା ପ୍ରଭୁଙ୍କ କଥା କହିବା ପାଇଁ ଏବଂ ଓଡ଼ିଆ ଜାତିର ହୃଦୟ ନିଧି ଭଞ୍ଜଙ୍କ କଥା କହିବା ପାଇଁ। ମୋତେ ପ୍ରକୃତରେ ଆଜି ଶ୍ରୀରାମଙ୍କ ଦୟାରେ ମୋତେ ବି ଗୋଟାଏ ସୁଯୋଗ ମିଳିଲା। ବାଳୁତ କାଳୁ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ ଏ ଜାତିର ଯେ ହୃଦୟ ନିଧି, ଇତେ କଥା ଲେଖିଲେ, ଏ ଜାତିର ଭାଷାକୁ ସମୃଦ୍ଧ କରିଦେଲେ, ଜାତିର ଗୌରବ ବଢ଼େଇଦେଲେ, କିନ୍ତୁ ସେ ଖାଲି ନିନ୍ଦା ନିନ୍ଦା ସବୁ ଭୋଗିଲେ। ଶେଷରେ ବୈଦେହୀ ସେବିଳାସ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଲେଖିଲେ, ରାମ କଥା ଲେଖିଲେ, କେଉଁ କଥା ଅଛି ଆଉ କୃଷ୍ଣ କଥା ତାକୁ କହିଲେ, ତାପରେ ରାମଙ୍କ କଥା କହିଲେ। ତେଣୁ ଚାଲିଛି ରାବଣର ବିଭୂତି। ଏତେ କଥା ଆପଣ ଶୁଣିଥିଲେ, ଆହୁରି ଶୁଣିବେ, ସରି ନାହିଁ, ସରିବ ନାହିଁ ଆହୁରି। କଣ କଲା ନା ବାମେ ଶବ୍ଦ ବିଭୂତି, ଦେଖନ୍ତୁ ବାମେ ମାନେ ବାମ ମାନେ ବାମ ହେଇକିରି ଯୁଦ୍ଧ କରିବାକୁ ଆସିଲା, ମାନେ ବିରୋଧ କରି, ତାର ବିରୁଦ୍ଧାଚରଣ କରି, ପୁଣି ବା ହାତରେ ହଲେଇଲା କୈଳାଶ ପର୍ବତକୁ। ବାମେ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ଆଶାରେ ତାକୁ ହଲେଇଲା, ହଲେଇଲା ଯେତେବେଳେ ସେ ତ କୈଳାଶ ପର୍ବତ ବାମ ଦେବ, ମାନେ ଶବ୍ଦର ବିଭୂତି ଦେଖନ୍ତୁ। ବାମେ ବାମ ଦେବ ଧନୁକୁ ଭାଙ୍ଗିଲା, ବାମ ଦେବ ଯୁଦ୍ଧେ ହାରି, ପରବର୍ତ୍ତୀ କାଳୁ ଆସିବା, ବାମେ ଯୁଦ୍ଧ କରି ବାମଦେବ ଧନୁ ଶିବଙ୍କର ଧନୁ ଭାଙ୍ଗିଲେ। ତେଣୁ ସେ ଶିବଙ୍କର ଧନୁକୁ ବାଁରେ ହଲେଇଲା, ଡାହାଣ ବି କଲାନି, କଲା ଗୋଟା ଛୋଟିଆ ମାଲ ମାଲ ବୋଲି ପାଟି ଯେତେବେଳେ କଲା, ସ୍ୱର ଶୁଭିଲା, କଣ ସେ କହିଲା, କିଏ ରେ ଏଡ଼େ ବଡ଼ ପାଟି କରୁଛି? ହଠୁ କହିଲେ, ୟା ନାଁ ହଉଛି ରାବଣେଶ୍ୱର। ହଠୁ ଶିବ କହିଲେ, ଆରେ ବାପରେ, ମୁଁ ତ ଖାଲି ଗୋଟିଏ ଈଶ୍ୱର, ଇଏ ହଉଛି ରାବଣେଶ୍ୱର, ଭଞ୍ଜଙ୍କ ବର୍ଣ୍ଣନା ଦେଖୁଛୁ ରାବଣେଶ୍ୱର। ତେଣୁ ସେ ରାବଣେଶ୍ୱର ହେଇକିରି ପୁଣି ସେଠୁ କ'ଣ କଲା, ହଠୁ କହିଲେ, ଆରେ ଆର ତ ସବୁ ଅଛି, ଆମର ହଉଛି କେବଳ ରୂପା, ଆମର ହଉଛି କୈଳାଶ ପର୍ବତ ହଉଛି ରୂପା, କିନ୍ତୁ ଇଏ ହଉଛି ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଲଙ୍କା। ତେଣୁ ଏଭଳିଆ କଥା, ତେଣୁ ତାପରେ ବିଲୋକି ରୌପ୍ୟ ନଗର ସ୍ଥିତି ଉପୁଜି ଯାଇ ଉଣାଏ ଭୀତି, ରୋଗ ତ ତାହେଲେ
ये तो सब समान दुई जनकर गोटिया भोग समान से शब्द टे होची विभूति। विभूतिर अर्थ है रावण विभूति अच्छे मान ऐश्वर्य धन धान्य नारी संपद पुत्र व्यक्ति सब तार एटा विभूति। आ मोर विभूति कहले जो श्मशान रे जो टिके भस्म हुए से भस्म को बड़ी हो तेणु आम दु जन भर सामान कौन मु विभूति भस्म बड़ी हूँ सीए विभूति भोग कर गोटे मात्र ओ ठीक अच्छे ठीक अच्छे कही छाड़ीदे तेणु रावण को छाड़ीदे व्याकु तो रावण पलै आसला देखिकी आउरी पांचटा सगर अच्छे गोटा दहीर सगर दधि सगर घृत सगर सोठ आखु इखुरसर सगर लवण सगर समेत कहले अरे बाबा ये तो खाइला बेले इच्छा हेले आखु खाइब केते बेले घी खाइब केते बेले दूध खाइब केते बेले दही खाइब एटा तो हमको पी देबा हमें केमती बंचबे आसे सब बंच पांचटा सगर चिंता कले बहु कृपाण साधन करे छेदर शंका जम्बु प्लक्तरे आरंभ होव कर्म कुसरे दहन भीति जे पाटुली धरु क्रंच चमके भोजन काले भय दशके शयन तुली करणी संके शाणमणी पुष्परे भय जे बळे उपाड़ी नेब ओए उदय जे विभोग कर प्रतापे कर करई हेले प्रजा सातलर कोटी सिंह बड़ीर धरणे छिजे विकल भाव नोहिलाव पाइनी भीड़ भीड़ प्राभव के मंत मल्ल कवि देव तुलकी अच्छी नर्मदा नदी जे बंधने पड़ी खड़गे न छिड़ी अनल जोगे न गला पड़ी जले न मुड़ी संशय छाड़ी बरे प्रमोदी जे तो दीप गुड़ाक काला होची क्रोंच कहले बग ये होची शाळमळी सिमुली तुला तेणु युवाक सबू ये तार नाम सामंजस्य से माने भाविले आम ना को देखे आम कथा मन पड़े कुआड़े गले रे क्रौंच दीप गाला पलैस केत भाव ये शाणमणी दीप कुआड़े गले सठिक पलै आस तेणु बगबिल भाविकी केवल क्रौंच दीप को चली आस तेणु शब्दर विपुल इंद्रजाल इंद्रजाल करी रावणर किभली भाव दिग्विदय प्रसारी तार विभूति तार प्रताप ताकू उपन्न भंज जगजमक भाव में अति निपुण भाव में अति निखुण भाव में तार जो मर्यादा दौंस आउ कौन है बंदी तार कौन एत सरला लोक डरले पुणी से जदि समाप्त हाँ तो बल कौन उपन्न भंज आप आ रावण टा केमती सोटू कहला अच्छा आउ कौटी कौट कार विपद पड़ी जी देखा विपद पड़ी कौन बंदी बलीर फेड़े न जाए किए विपद पड़ी रे ओ ये विष्णु गोटा बड़ी बिली गोटे एड़े बड़ भक्त को बांधि नहीं पाताल पकई चलला पाताल जा लड़ी जो युद्ध है रसा तले जो पराभव देले से डरिक फेरी आसला कितु उपाध्याय लिखिंट एतिक हार लोक नुह पराभव पाइला कोटीय सिंह बड़ बाड़ी धरण इच्छी जे ताकू सब कहला बाड़ीटा कहीं बंधे धरवि
ताकू धरिबाकू चाहे छिटपटा नहीं पड़े कि आसला तार कोटे सिंह तापर कुआडे गला बाहिला नोहिला जल तापर देखिला कार्तवीर्य जहाँ नाम होची सहस्रार्जुन से तांकर स्त्री पिला पिली सब तांकर स्त्री मानंकु धरी जल क्रीड़ा करुचंती स्नान करुचंती स्नान बेले आउ कारी प्रवेश नाय किंतु ये जाई देखिला कहला रे ये कौन जो नईटा रे बहुची से नईटा समुद्र आड़ को न जाए उल्टा बहुची काहेकि ना से घेरिक रही चंती नईर स्रोत बंद हो जाए खोल देवी ताकू खोल देवाकू जाउची बाली ताकू धरी काखेरे जाकी भिड़ी ताकू लेकिन आसला तेणु आनिला बाहु सहस्र बुझे होइला बादी बाही बारू पालटी नर्मदा नदी उल्टा बोहिला ताकू बंधने पड़ी ताकू बांधिला बंधने पड़ी खड़गे न छिड़ी आनिला छिड़िला नहीं तेणु अनेक जोगे नगला पोड़ी पोड़ा मध्य पोड़ानी जले न फुटेला कहला सी बुड़लानी इटा किए रे सौ भाविला कौन बरे प्रमोदी कौन आरे हसिला कहला आरे एटा बर पाई रे बा ये बर पाई एम उत्फुल्लित होते माड़ देते कथा गोटे मला नहीं तेणु बरे प्रमोदी तेणु यही तार जो भावटा से वर्णना करवर्ती आम आसवा रावण पतन केमती है बाड़ी को छड़ेवाक गला बाड़ी की कहला मु तोर प्रोटेक्टर कहीकि बाड़ी पाक बाड़ी मंडेरे हला पराभव पाइलानी एठी सहस्राजन पाखे बांधिला सेठी किछि हलानी तापरे इतिकरे प्रीत हलानी नारी जातिर अमर्यादा कला जोठु रावण सीता हरण रावण मरण एही कथा टिके आमे आसबा किए मा सीता पूर्व जन्म रे जो वेदमती भाव रे जन्म होइतिबा वेदमती भीतर जो मातृशक्ति थिला से वेदमती को धरिबा पई जेतले जीव तार पतन आरंभ हो सेठी के आमे आरो पद को जीवा वेद मती रे मती बड़ाई देला से कन्या तनु जलाई मोहे तो मृत्यु हे साप तहु च पड़े जे बोली मोर कट निंदी नंदी रे आनंद हरि तल प्रहारे अयोध्या पुरे जे मरा हवरे अति माया युद्ध रे जे वंशे मो नाश जीवो अवश्य नर अवज्ञा कलु राक्षस कहिला ताहि सेही महिष हत काल रे अभिराग्राम परिसुरभि लुंठले क्षम सुमन व्रजे से दंड क्रमे क्रमणे दे जे बांधिला अधिकारी की सुत जहा ज्ञारे से इंद्रजीत पपण प्राय कला जे बाजू टमक तांकु चमक देला जे पंचिले लुचि से मदाभर नागे सबर गोप्य स्थान एभली गोटाए विपुल शक्तिवंत शक्तिर जहाँ शिव सुधा ताकू सामना कले ना बाड़ी तांगे सामना करा आसी गोटा परिहास भाविला एटा किए एटा एमती छाड़देला तेणु से लोकटा जहाँ इंग्रेज कहते अनफेटर्ड पूरा मुक्त होकर जुआडे पारा छाडे गला जहा पारा ता खाइला
जुआड़े जहा इच्छा ता कला यथेच्छाचार जीवंत प्रतिमूर्ति है रावण। ये उपेन्द्र भंजकर गोटे प्रश्न, विकल भाव नोहिला लब टे आप मूल भंजकर शब्द टे न कहले भावटा न कहले हमें खाली गपी दे तो हमें से दरकार। विकल भाव नोहिला लब माने बाड़ीर जो प्रताप बाड़ी भाया गोटा एत बड़ क्यारेक्टर जे कि सुग्रीव को सुधा हटाई देउची तेणु सीए एत पराभव दला से जो लोक कह आउ जीवानी बहुत हेगला इड़े बड़ लोकटा ना एमती जोटा इंग्रेजी कह इनडमिटेबल तेणु विकल भाव नोहिला लब लब मैंने टिके विकल है फेर कौन कहला पाई निबिड़ भिड़ प्राभव ताको भिड़ा बाड़ी बाड़ी एमती कांधर जाकिकी जाकिदेला से प्रभाव पाइलानी सब भंज पचार केमंत मल कोविदे भाव खांटी ओडिया प्रयोग जे पचार आगा कड़े जामती है केमंत केमती अच तेणु केमंत मल केमती मल देख माने मल है युद्ध केमी गोटा जुझिला बाला केड बड़ा योद्धा केमंत मल कोविदे भाव दुई कि अच्छी आई अच्छी ना तेणु दुई जो नाई से लोक गला बेदमती जे धोला तार सतीत्व हरण करने स्पर्श करने गला से दे नारी हाथ में तु जीव तार फल सीता तार बहु वर्णना बलराम दास डिटेल एकदम तेणु सी केमती गला से अनड़े झास देदेला अनड़े झास दे कि पोड़ी गला से पोड़ा मंस को लेकर रावण नहींक्र मंदोदरी देला आपको तु रांधु बलराम दास रामायण ताकु से रांधिला नहीं ताकु रही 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 डरिकी देवता मैंने आसी कहले तू ताकु रांधिबू ना या समुद्र में भसई दिए तेणु समुद्र भासी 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 आमर ये पूरी पाखे लगला जो लगला से जनक महर्षि हल करुले मटी तल्ला डबार स्टोरी कहीं कहानी एवं से कहानी पृष्ठभूमि उपदान जहाँ दे बे वर्णना करना ठीक जगह आस बेदमती गला जाठी लगला जनक महर्षि हल कर तेणु इे बेदमती जैन करके से सीता है पर जन्मे जत रावण मरण कारण हे ये अनरण्य राजा अयोध्यार से वंशर ताकू जो पराभव देले से पराभव देला सी साप दे तू मोरी वंशर जड़े लोक हाथ में तू मर तेनटा साप तापर नंदी की जाकि धड़केला माकड़ फाकड़ कह थटा है कह तू से नर बानर हाथ में मर तेणु निजर कृत कर्म फल गोटाए लोक किभली भाव प्राभव पाए तार पतन हुए ताकू अति पौराणिक चरित्र चिरंतन चरित्र राम रामचंद्र जड़े प्रतिपक्ष भाव चित्र कर उपेन्द्र भंज रामायण जगत रे एक विचित्र कथा सुन या कही शुणुना कि जानुना कि जानवाक चेषा करना आम टे पढ़ला ठू जानु आरे कि संपत्ति जातिर गुड़ा रही जाए और आसला कौन विभुधालय को करदेला आभीर ग्राम आभीर माने गौड़ गोष्ठ भी विभुधालय करी जमती गौड़ गोष्ठ रु गाई मान को चोरे नहीं जाए से संपत्ति टंका पैसा सब नहीं कि पड़ेला बांधिला अधिकारी की सुत जहा आगे से इंद्रजित इंद्रजित सब बांधिकी नहीं गला एवं ताहले कौन हला ना साढ़ी पाइला जगत तात विधि तहिजे बड़ी सद्म पकोण प्राय के सबरेपल्ली भाला बाजू कार्मक चमक देखला बंचिले लुचि से मद भर नागेश्वर गुप्त स्थान जो गला पाताल जा बचला पाताल से जो जान ला यहाँ हूँ पादर नाग मान मणि भितर देखिकी पाताल बिल जाणी पड़े आसला यही भाव में आम आसवा पुणी बैजयंती जहा जगती ये पर आसवा ये सब कम कला पाताल गोलमाल कला स्वर्गपुर सठिक गला जो पार्टी कला इंद्रजित को इंद्र को जित कले कार्तिक स्वर ता गर्जन नई पड़े तेणु पुराण विविध कहानी देवता मानकर उत्पीड़न कहानी को शब्दर खेल भितर शब्दर गुंफन भितर यह गोटे तरंग सृष्टि कर जार तुलना ना बर्तमान आम आसवा देवता मानकर पता फरफर उड़ी जो बैजयंती जहा जगती से आम आसवा देवता मान से स्वर्गर पता उड़ू जा कौन कला कह जयंती
दंड पाचेरी जे पैरी पोग दुर्गम दुर्ग जही परीखा सागर वही देही ईश विलास वही निश्चित भवरे माँ माँ सीते माँ भगवती मते दे देही बा दियो लोकों को दियो ईश विलास मार कृपा न हेले ईश कृपा करिबे नाही सीतांक कृपा न हेले सीतापति कृपा करिबे नाही तेणु वही देही ईश विलास नामर सार्थकता केते प्रकार नामर अर्थ भी करा दै तेणु वैदेहीक ईश भाव रे वैदेहीकर स्वामी भाव प्रभु बहुत भाव क्रीड़ा कर रावण आरी प्रभु हूँ धीवर को कृपा करीवर उद्धारकारी ऋष सिंह सहित खेल करणकारी शबरी कृपाकारी कृपा सिंधु से केते रूप कर सबु भितर प्रभुंर बड़ भूमिका उपेन्द्र भंजंकर सबुठ बेसी कार्य ए रामायण जगत रे ये होची भक्ति मिशा प्रेम काव्य परम भक्त उपेन्द्र भंज किंतु राम सीता प्रेम कि प्रेम विवाहित जीवन ने प्रेम जो प्रेमटा बहर पूर्व ना सीता देखी ना रामचंद्र केवल स्वयंवर बेले देखिले किंतु से विवाह परे जो प्रेम है परम प्रेमिक रामचंद्र विच्छेद सीता बिछड़ी जा जो प्रेम विभूति है से रामचंद्र कृता से वर्णना कर परवर्त काल देखा आउ रावण कथा युवा ये रावण कले रावण क्यारेक्टर ताकू सामना करने कि प्रभु अवतार ने आम परवर्त काल एक आसवा ये कौन कहले वीर चि वीर बर उपेन्द्र भंज स्वच्छंदे विचित्र छंद चित्त निश्चिंत नीलाद्री चंद्र ध्यान संकटे जे चित्त निश्चिंत ये पूरा छंद आम आलोचना करदे ये गायखिरी उपेन्द्र भंज यही छंद उपेन्द्र भंज आत्मप्रकाश करना से कहले कहीं रामायण लिखिली ताकू कहले ये कहले चित्त निश्चिंत मोर चित्त निश्चिंत हो गला बा मु निश्चित हली ओडिया जाति आगरे ए जो भाव रे प्रेमिक रामचंद्र भाव रे रामंक प्रेमिक राम मर्यादावंत स्वामी राम वैदेहीक ईश राम को मु जो देखा जाऊँगी ताकू जाति ए देश ग्रहण करिब चित्त निश्चिंत काहेकि नीलाद्री चंद्र ध्यान सजले मु आपण मानक दृष्टि आकर्षण करछि गिरी उदित आम कहल किए लिखिंट उदयगिरी नील इत्यादि किंतु मूलतः मुझे कहली नीलाद्री चंद्र जगन्नाथ तांकर पूर्वसूरी बलराम दास प्रथम ये वर्णना करणना जगन्नाथ होना जहाँ दांडी रामायण बलराम दास करु ये खोलाखोली भाव न कही रामंर वर्णना शिवंर वर्णना सूर्यंर वर्णना विष्णुंर वर्णना ये सबू कर ये सबूर पुष्क एकीभूत स्वरूप हेले जगन्नाथ से नीलाद्री चंद्र ध्यान बिले कहले से कहले ताल कौन है ना ये जो ये शेष हवा को जाए बुझे कल ये छांदटा यहाँ सरीज तापर को आम आसवा अल्प खेल सरी जाइए
तेणु रावणर विभूति छांदे वर्णना कला प्रथम छांदे शेष आड़ कौन कला ना पाताल जय कर आड़े स्वर्ग जय कर पाताल को गला पाताल देखकर साप मैंने विकल हो चलीगले लुचिले लुचिले कौन हम से लुचि पार ना मुंडे जो मणि अच्छी से मणि दिशा आरे आरे युवा साप ताको खोजिला मैंने कि विकल अवस्था तापर बैजयंती जहा जगती बैजयंत चंचल गीति बैजयंत है स्वर्ग से बैजयंतर बैजयंती पता उड़ुची या देखिकी तार भय है ये रावण मत नहीं जाकि बांधव कि यही तार गोटे भावना हूँ आउ कौन हूँ विकर्तन रथ हावड़ी सूर्य आसुच्चु देखिक सूर्य डरीगले कहे बापरे गगन मध्य गगन छाड़ी तेणु से कहले आउ मु जीवी ना जदि जी ताले ये तो मत धरनाब के तेणु से केवल उत्तरायण गति कले दक्षिणायन गति कौन कहले बेनी अयन चलने जड़ी चित्त निर्भर तांकर सूर्य गोटा गति हो दक्षिण गति गोटा हूँ उत्तरायण गति या कले तेणु बैरीपुर दुर्गम दुर्ग इत्यादि इत्यादि बड़ी करे से तो रुचिर बहुत बड़ी छमती एथर तो कह पातालपुर बड़ी मैंने सब अच्छा बिल देखला कहला अरे मोर के बड़ी एटी अच्छे अच्छा स्वर्ग गोटे सुना शीर अच्छी अरे मोर तो बहुत सुना शीर गोटाए अर्थ है सुना शीर है इंद्र सुना शीर आउ गोटा है बड़ सेनापति तेणु ये शब्दर विभूति से कहला अरे मोर तो बहुत सुना शीर अच्छा तेणु ये सबूर वर्णना रावण भाई गोटे चरित्र ये जो असंभा चरित्र परवर्ती काल आसवा यही असंभा चरित्र को सृष्टि यह विपत्ति को उद्धार करने देवता माने जा क्षीरसिंधु पाखरे भगवान विष्णु पाक जाठी आसला परे भगवान को प्रार्थना करुंती प्रार्थना फल भगवान यही गोटे विकटाल रूप भयंकर शत्रु सामानी से गोटे विराट मूर्ति धारण कर प्रतिश्रुति देखें द्वितीय छंद को आसवा दूषण विवर्जित गीते रस विष्णु चरित त्वरित करिब रस जे वाम वैदेशवेलासर द्वितीय छांद को आसिले पूर्व छांद थिला राग पहाड़िया केदारी श्रद्धा नाम बर्तमान यहाँ है राग मंगल गुजरी ए छांदर गान प्रणाली नाम दिहाई छांद मंगल गुजरी एटिके आम कौन आसिले गोटे विशेषण शब्द लगे विदुष दूषण विवर्जित गीते रस हे विदुषे हे पंडित माने एथिरे रस यार रस ग्रहण कर ये कौन या गायकरी तुम भितर इंद्रिय विलास बा इंद्रिय शक्ति वृद्धि पाइब ना इंद्रिय को यह पुष्ट करिब ना इंद्रिय को समतुल करिब जीवन मंगल करिब तुम्हार दुष्कृत या दूर कर उपेन्द्र भंज को विश्वास कहीं उपेन्द्र भंज ये लावण्यवती लिखुना उपेन्द्र भंज ये कोटि ब्रह्मांड सुंदरी प्रेम काव्य लिखुना गोटे आलंकारिक कव लिखुना उपेन्द्र भंज लिखुं दूषण वर्जित से लिखिं पाप नाशन कारी
जो राम नाम तारक जे कि समस्त तारक त्राण करे सही चरित्र शुण ताले कौन कहवाक जाऊँगी इत बड़ गोटे जो चरित्र सृष्टि करदे प्रथम पूर्व छांदरे बर्तमान द्वितीय छांदरे वामदेव देवराज गुरु संगति में वामदेव हेले शिव तुम कहले कौन ना देवराज देवराज हेले इंद्र तापर गुरु हेले बृहस्पति एम जाकि विमने बड़ा विषाद आबनी गला पृथ्वी नष्ट हो गला सुमने देवता मैंने गले क्षीर सिंधु तीर प्रभु अनंत शैजरे विभु अनंत अंकर जी शयन करते दुई पदर आम विचार कले तेणु से भगवान सोई सेठी गले विमने ब्रह्मांड क्षोभित भीते ब्रह्मा प्रमुखर गई भलरे आम कहीं आग गाइबा तेणु ब्रह्मांड क्षोभित कि शब्द ब्रह्मांड क्षोभित मान हलचल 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 हो क्षोभित शब्द क्षोभरे मान रावण एमती निया लगे ढोक फाटब केत ब्रह्मांड क्षोभित भाव ब्रह्मा प्रमुखर कड़े गले विश्वम्भर भरोसारे जा स्तुति कले विश्वम्भर किए विश्व को जे भरण करती विश्वम्भर जे भरण करती अजगर को दाता राम जो अजगर किसी काम नक शोचु आ चढ़ईटा को जे सुंदर करती बग पक्षी की पद्म केवे धोबाघर को जाए ना सुंदर करे से प्रभु भरोसा तेणु किए भरोसा आमर आमर भरोसा विश्वम्भर आपण जो कहते जगा मोर साह जगन्नाथ मोर भरोसा से किए विश्वम भरती विश्व को भरण करी भरोसा रे स्तुति करुचंती स्तुति आरंभ हो गोटे पद ये कही बहित लीला रोहित रोहित मूर्ति तेणु हे प्रभु तुम्हें लीला लीला करवा रोहित मूर्ति मत्स्य मूर्ति करीच बेगे दर दैत्य बरदान हेल रत से विष्णुंकर रामंक पूर्वरु जगन्नाथंकर जो जो अवतार हेची भंज एठी देवता मानक मुखरे कहउचंती तणु शंख दैत्य प्रथमता होची रोहित मूर्ति मत्स्य मूर्ति तणु मत्स्य मूर्ति काहेकि हेले ना दर दैत्य दर कहिले शंख दर कहिले भय दर कहिले शंख तणु भाई माने जो माने सुनुचंती मां माने सुनुचंती जे तांकर इच्छा हुए भंजंकर शब्द भीतर गोटे गोटे शब्द भी नहीं ने टीपी ने तो दर शब्द कौन भाव में भंज साहित्य व्यवहार होणु दर दैत्य अर्थात शंख दैत्य ताकू बर दिखाई ताकू कि भाव में दमन करेंगे द्वितीय पद को राग मंगल बोले आपको कहा जाए राग मंगल गुज्जरी यही राग कड़े सुंदर कड़े मधुर ओडिया जाति यही रागरे पहाड़िया केदार भी लिखी बहुत बड़ बड़ था अति सरल तरल एवं संगीतमय भितर ओडिया जातिर काव्य कविता लिखाही आम दश अवतार गीत जयदेव तो पढ़ीचे भंज मध्यता ओडिया भाषा राम अवतार पर्यंत कि सुंदर सेटा कहले बहित रोहित मूर्ति ये कहले बह अमंद मंदार कूर्म नमो नम अमंद विराट मंदार पुरुष तुम्हें बहीच एवं बारिधि अमृत मंथु अमृत जन्म तुमको धरिकी तुम्हारी पृष्ठ रे वर्णना होती जो कूर्म
कुर्म पीठ से मंदर पर्वत रहा कुर्म पीठ से टे कंडू टे हो पीठटा अड़ुआ लगुला तेणु मंदर पर्वत घसीगला आराम लगे तेणु एड़े बड़ पर्वत को जी बहन कले विपक्षे देवारी बारी परशील सुधा देवारी देवं अरी अर्थात असुर असुर को बारी असुर को चिन्ह मैंने कहते हैं बारी पार्ला मत आटा जहाँ कर बारी पारे मुझे कुआ जा तेणु देवारी बारी तेणु देवं अरी असुर या बारिकी तुम्हें एमती अमृत बांचल जे तार पटातर ना कहीं तुम्हें मोहिनी रूप नहीं कि बांटिल तेणु शिव सुधा मोह ही चलीगले कितने सुंदर भाव में बनाई बराह बर बराह बर सुपंडित बर आबह माने बर कहले विपुल विपुल युद्ध में सक्षम बराह बर हे सुपंडित तुम्हें कौन कल ना वल्लभ मयूर हिरण्याक्ष को वल्लभ मयूर मान पृथ्वीर राजा वल्लभ पृथ्वीर स्वामी है राजा हिरण्याक्ष हिरण्याक्ष को तुम्हें मारिल आउ कौन कल बपुवंत हरि हे प्रभु तुम्हें हरि कहले सिंह हरि कहले हरि हरि कहले सिंह हरि कहले हाथी हरि कहले सुगाल कौन कौन सब ना तेणु ये हरि कहले मर्कट तेणु हरि हरि प्रह्लाद पुण्य को अर्थात प्रह्लाद पुण्य को हरि नुहे प्रह्लादर पुण्य को प्रह्लादर पुण्यपाई हे हरि तुम्हें बपुवंत हरि तुम्हें हरि रूप नहीं प्रह्लादर जहाँ दुख तुम्हें कल विदारिल करी हाथी भली तार पुण्य को हाथी की भलिया चिरिल वर्णन विष्णु खुशी हे आम से आसवा कह कहले बामन मन मोहन जो बामन आसिले ये मनमोहन कला आप बामन टा के मनमोहन कला कि सुंदर रूप प्रभु आसन अवतार देखिकी बलि रजार जो झील तार गोटे झील था सी चाहला कहला आह कि सुंदर शिशु या को स्तनपान करती कि तार से जो आकांक्षा रहा पुराण रहीगला परवर्ती काल कृष्ण अवतार रे से पुतला होकर जदि मारे को गला तार से स्तन देकर मुखर दबार जो आशा परिपूर्ण है आह धन्य बांछा पूरणकारी प्रभु से जे कि रामचंद्र को विवाह करा को इच्छा करथिला जो सुपर्णखा से परवर्ती काल रे से हेगला कुब्जा परवर्ती काल तेणु यही तेणु से बामन अवतार मध्य कि ब्यूटिफुल एवं बामन को सब पवित्र मन करती तेणु बामन मनमोहन हो भूदान भूदान शब्द से भू जमीदान कराऊ भृगु भृगु वंश पर सुधारण परशुराम तुम्हें भृगु धरी कर बाहु सहस्र बारण बारण कारण तेणु सहस्र भाव रूपक जो हाथी परशुराम ये जो राजा तार को तुम्हें हाणिल कर भाया तुम्हें तुम विदारण कर गोटे शब्द छाड़ी जाए विनती उन्नति हिन्ने आबे प्रभु विंसकर करण कि नाही शरीर रक्ष विंसकर करण करणटा यही मैंने आनी ना विंसकर जो भाला करित्कर्मा तार करणी मान तार काम करार जो उपाय जोटा को हिंदी कहे तरीका
तेणु यार आओ आम कौन से मेडिसिन बाहर कर पार एमती गोटा से हला यार आओ मेडिसिन बाहर कर पारे तेणु आपण रक्ष बुध विबुध स्तुति घेनी कम्बुधर कम्बुधर कहले हाथ में शंखधारी शंखधारी बुद्ध कहले देवता विबुध कहले मैंने बुध हेले पंडित विबुध मानक धरी बसीभूत हेले बसी या गीतरे आंक स्तुति बसीभूत हो गरुड़ कंधरे आविर्भूत हेले जहाँ कहले बर्तमान आम परेषण करवा जो गीतटी बोला हला ए चारि पदरे कवि सम्राट उपेन्द्र भंज भारतवर्षरे अवतार तत्वर एक अति गूढ़ मर्म उद्घाटन करिसंती बोली मु घोषणा करिवारे विनयर सहित कहबी कौन भगवान कर गोटे प्रश्न हला इगुड़ाक कौन इत्ते बड़ गुड़ाक कौन तुम्हें दौच अजाड़ी दौच धरिकी कौन अजाड़ल ता पूर्व आम शुण छपन गंडा जी से बर्षे शोब पूरा कौन बर ना आज दौचु तो कहीं देल ना पचारे प्रबर बर दि कहीं मत आकु चई मत प्रार्थना करुच बट फास्ट आंसर मै क्वेश्चन कौन तुम उत्तर दि मैं तुम्हें यह प्रबर बर हाइएस्ट अति उच्च गुड़ाक दे पकाच तुम ये सस्ता करदेल बर गुड़ाक ना कौन हूँ कहले हाँ आज्ञा देचु तो ना कहीं दल बोले जे पूर्व आम कौन जान जे ये असुर गुड़ाक एडे चंचक मान ठक महाजालिया तुम्हें एटा जान बिहार त्रिपुर दैत्य व्यवहार विषय तुमको जाना नहीं तुम्हें कौन मूर्ख हो यू नो एव्रीथिंग कहीं ये कल आंसर तो ना छात्र चाहला बेला बस कुछ कहार नहीं बोले से पुणी पूर्वे पूर्व देवे शब्दा देख पूर्वदेव मान हूँ असुर कहीं देवता पूर्व से जन्म होती पूर्वदेव तेणु पूर्वे ये पूर्वदेव थे ये सब बल सार बल दे किए यही महादेव दे ब्रह्मा दे सब मान मुह टाण कर मुह बढ़े जो आम कह कौन हम विनाश किनाश प्रकार कि नाश मान जम तेणु ये मारवा दिगार जमर बापा मैंने इड़े भयंकर तेणु तुम्हें ये सब जाणिकी बिहले शुणी ता उक्ति वचन सब सर ब्रह्मा बड़ काकुस्थ हो गले मान धरा पड़गले कह ना प्रभु जो भगवान ये बड़ गोटा चैलेंज एते बड़ गोटा आक्षेप भगवान स्वयं परम ब्रह्मंकर टिके तले निज मूर्ति महादेव एवं ब्रह्मांकर जे जो शक्ति बरदान जो उपाय से प्रश्न करके रही से तार गोटे बरण दे कहीं कहले कहीं रहीगला भारतीय अवतार तत्वर मंजी बीज रहीगला किपरी कौन कहले बर करू उचिते चिते बीरचन आमे चित्तरे बेचन करी ए बरटा दौचु
काहेकि बर दउछु बिलोक न हेब नव नव अवतार विधुर मधुर लीला होइब प्रसार विधु ए जो परम पिता यार नुआ नुआ रूप गुड़ाक आसीब नुआ नुआ बर देकरी रावण भलिया गोटे नुआ नुआ शक्ति कले तार प्रतिरोध करबा पई आम प्रभु आहुरी सेई भली शक्ति नेके आसीब ताकू आमे देखिकि कृतार्थ होबा एथि पई ए बर देइछु प्रभु आपड़ा आमकर दृष्टता मार्जना करंदु वाह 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 ए भलिया तत्व एथिरे आमे आ परवर्ती को आसीबा अवतार तत्वर एक कथा कही उपेन्द्र भंजंकर वैदेश विलास रे आमे एटा को समाप्त करूछु परवर्ती अध्याय पई जय श्री राम जय जगन्नाथ।